हो वाह गाइस, ये देखो कितने सारे टॉयज हैं यहाँ पर। हो ओ नो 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 नो। ओ ये मिट्टी में कितने सारे टॉयज पड़े हुए हैं। चलो जल्दी से इनको क्लीन करते हैं। अरे वाह, ये देखो, ये तो मोटरसाइकिल है और वो भी पुलिस का। ओह नो। चलो जल्दी से इसको क्लीन करते हैं, जल्दी जल्दी जल्दी। अब जल्दी से इसको पानी के साथ क्लीन करते हैं और देखते हैं ये किस तरह का नज़र आता है। ओह वाह, ये देखो हम पानी के टंकी के पास पहुंच गए और अब हम इसको क्लीन करेंगे। अरे वाह, ये देखो ये वाइट कलर में है। ओह वाह, ओहो ये कितना नाइस लग रहा है गाइस, ये देखो। अरे वाह, चलो जल्दी से इसको क्लीन करके मैं दिखाता हूँ तुम्हें। ओह ये देखो गाइस कितना नाइस है, वाह। चलो हम जल्दी से इसको यहाँ पे साइड पे रख देते हैं और दूसरे टॉयज की भी हेल्प करते हैं जल्दी से गाइस। अरे वाह, ओह नो, ये देखो गाइस ये क्या है। अरे ये तो स्कूल बस लग रही है। ओह नो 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 नो। चलो जल्दी से इसको भी क्लीन करते हैं गाइस। चलो जल्दी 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 जल्दी। ओहो देखो ये कितनी ज़्यादा गंदी हो गई है। चलो अभी इसको क्लीन कर लेते हैं यहाँ पर। ओह वाह गाइस, ये देखो हम पानी की टंकी के पास पहुंच गए और जल्दी से ओह वाह गाइस, ये देखो। ओहो येलो कलर में कितनी ज़्यादा प्यारी लग रही है स्कूल बस। चलो इसको यहाँ पर पार्क कर देते हैं इसके बिल्कुल पीछे। और चलो दूसरे टॉयज की भी हेल्प करते हैं। ओह नो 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 नो। ओह ये तो जेसीबी है। वाह, जेसीबी क्रेन यहाँ पे क्या कर रही है। ओह नो, चलो ये बहुत ज़्यादा गंदी हो गई है गाइस। चलो जल्दी से इसको क्लीन करते हैं गाइस। ओह वाह, ओहो इससे तो अभी चला भी नहीं जा रहा। ओह संभल के, अरे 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 अरे, ओह पहुँच गए गाइस। चलो अब जल्दी से इसको यहाँ पे क्लीन करते हैं पानी के साथ। ओह वाह गाइस, ये देखो। ओह ये कितनी जल्दी साफ़ हो रही है गाइस। अरे वाह, ये देखो इसमें दो तरह के रंग है गाइस। अरे वाह, ओह नो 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 नो। ओह रेड और येलो कलर में जेसीबी कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। चलो इस जेसीबी क्रेन को यहाँ पे बस के बिल्कुल बराबर पीछे रख देते हैं और चलते हैं दूसरे टायर्स की भी हेल्प करते हैं गाइस। अरे वाह, अरे ये छोटी सी चीज़ क्या है। अरे अरे ये तो मुझे कार लग रही है। ओह नो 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 नो। ओह जल्दी चलो जल्दी, इसकी भी हेल्प करते हैं गाइस। चलो जल्दी से। अरे वाह, ये देखो गाइस पानी के पास पहुँच गई है ये कार। चलो इस कार की भी हेल्प करते हैं गाइस। अरे वाह गाइस, ओह वाह, ये देखो ऑरेंज कलर में कितनी प्यारी सी कार है ये। अरे वाह, ये तो स्पोर्ट कार है गाइस। ओह वाह, ये कितनी ज़्यादा क्यूट है। ओहो अरे अरे संभल के। ओह वाह गाइस, ये देखो कितनी ज़्यादा प्यारी लग रही है। वाह हो। चलो इसको अब यहाँ पे रख देते हैं और दूसरे टॉयज देखते हैं। मिट्टी में अभी लग रहा है कि बहुत ज़्यादा टॉयज हैं गाइस। चलो जल्दी से चलते हैं गाइस। ओहो वाह, अरे एक और कोई छोटी सी गाड़ी है ये। ओह वाह, लग रहा है ये रेड कलर में है। चलो इसको भी ले चलते हैं और जल्दी से इसको धोकर देखते हैं कि ये किस कलर में है। अरे वाह, ओ नो। ओहो चलो जल्दी में पानी में और जल्दी से क्लीन हो जाओ। वाह हो गाइस, ये तो रेड कलर में है। ओहो ये मुझे जीप लग रही है, छोटी सी जीप। वाह गाइस, ये देखो। अरे इसमें तो बहुत ज़्यादा मिट्टी लगी हुई है, इसको बहुत ज़्यादा साफ़ करना होगा अभी। और वाह गाइस, ये देखो। ओहो रेड कलर में कितनी प्यारी है गाइस। वाह गाइस, चलो इसको भी जल्दी से यहाँ पे रख देते हैं। गाइस प्लीज़ इस चैनल को भी सब्सक्राइब करो ताकि तुम्हारे लिए मैं और ज़्यादा वीडियोस ला सकूं। और चलो अब मिट्टी में देखते हैं और कितने ज़्यादा टॉयज हैं यहाँ पर। वाह गाइस, ये देखो गाइस, ये क्या है। वाह, ओह नो, ये तो डंप ट्रक है गाइस। वाह, ओहो चलो जल्दी से इसको भी ले चलते हैं और इसको भी क्लीन करते हैं। ओह वाह गाइस, ये कितना ज़्यादा गंदा हो गया गाइस। चलो जल्दी से इसको पानी में ले चलते हैं और इसको क्लीन करके देखते हैं ये किस कलर में है गाइस। ओह वाह गाइस, ओहो ये बहुत ज़्यादा गंदा है गाइस, इसको काफ़ी सारा क्लीन करना पड़ेगा। वाह गाइस, ये देखो गाइस। ओ अरे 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 नो, ये तो डंप ट्रक है गाइस। वाह रेड कलर में हो। वाह गाइस, चलो इसको अब वहाँ पे रख देते हैं। अरे संभल के, अबे संभल के। नो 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 नो। ओह वाह गाइस, चलो जल्दी से यहाँ पे इसको रख देते हैं बिल्कुल इस छोटी सी कार के साइड पर, यहाँ पर संभल के ज़रा। ओह वाह, चलो अब देखते हैं आगे कौन सा टॉय है। अरे वाह,
ये क्या है? ओह नो, वाह गाइस, चलो जल्दी से इसको ले चलते हैं गाइस। ओहो, अरे अरे उसको क्यों मारा तुमने? जल्दी से चलो पानी के पास। वाह गाइस, ये देखो गाइस, ओह ये तो येलो, वाह येलो कलर में, ओहो जेसीबी का भाई है ये, देखो। वाह गाइस, ओहो, चलो मैं तुम्हें दिखाता हूँ इसको। ओह वाह गाइस, ये देखो येलो कलर में कितना प्यारा लग रहा है गाइस। वाह, चलो चलो जल्दी से पार कर देते हैं इसको यहाँ पर। ओ यहाँ पर तो जगह भी बहुत कम पड़ गई है गाइस। ओह नो, ये क्या है? एलिफेंट। वाह गाइस, ये क्या कर रहा है यहाँ पर? चलो जल्दी से इसकी हेल्प करते हैं और इसको जल्दी से वॉश करते हैं गाइस। जल्दी चलो हाथी, जल्दी जल्दी। ओह वाह, ये पानी के पास पहुँच गया है। चलो अब जल्दी से इसको क्लीन कर दे। अरे वाह, इसका कलर देखो और इसके दांत देखो कितने ज़्यादा चमक रहे हैं। वाह गाइस, ओहो, अरे बस करो बस करो। ओह ये तो पानी में खेल भी रहा है। अरे वाह, चलो अब इसको जल्दी से यहाँ पे साइड पे रख देते हैं ताकि और टॉयज़ की भी जल्दी से जाके हेल्प कर सकें। यहाँ पर ये ऐसे, ठहर जा ठहर जा ठहर जा, अरे अरे ऐसे। चलो अब दूसरे टॉयज़ के देखते हैं गाइस। मिट्टी में और बहुत सारे टॉयज़ हैं। अरे ये क्या? वाह गाइस, ये देखो मिनी डंप ट्रक। हो, चलो जल्दी से इसको धोते हैं और देखते हैं कौन सा कलर है। मुझे तो ग्रीन कलर में लग रहा है ये गाइस। वाह, ये देखो पानी की टंकी के पास पहुंच गया। अब पानी के साथ इसको क्लीन करेंगे। वाह, ये देखो गाइस, ओहो वाह, ये तो ग्रीन कलर में बहुत ज़्यादा शानदार दिखाई दे रहा है डंप ट्रक। अरे वाह, कितना प्यारा लग रहा है गाइस, ये देखो। जल्दी से इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट भी करके मुझे बताओ कि तुम्हें ये टॉयज़ कैसे लगे और सब्सक्राइब भी करो प्लीज़। चलो इसको इस साइड पे पार कर देते हैं क्योंकि दूसरी तरफ ये देखो कितने सारे टॉयज़ हमने मिट्टी से निकाल लिए। अभी और बहुत सारे टॉयज़ हैं यहाँ पर। अरे वाह, ये देखो गाइस, ओह जेसीबी, क्रेन, वाह मिनी जेसीबी। ओह चलो इसको भी जल्दी से लेकर चलते हैं और जल्दी से इसको क्लीन करते हैं। ये देखो इसका क्या हाल बना हुआ है। वाह गाइस, बहुत ज़्यादा गंदी है ये। चलो अभी इसे क्लीन करके देखते हैं कि ये कितनी ज़्यादा क्यूट लगेगी। वाह गाइस, ये देखो, ओहो कलर देखो गाइस, इसका येलो कलर कितना ज़्यादा प्यारा है। वाह गाइस, मिनी जेसीबी, वाह ये देखो क्रेन, कितनी ज़्यादा क्यूट लग रही है। चलो जल्दी से इसको इस साइड पे पार कर देते हैं, डंप ट्रक के बिल्कुल बराबर पीछे। और अभी देखते हैं और कितने सारे टायर्स हैं वहाँ पर। ओहो वाह, अरे अरे ये क्या? ओह वाह, स्पाइडरमैन। ओहो नो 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 नो, संभल के, ओ गिर गया। चलो यहाँ से इसको उड़ा के लेके जाते हैं। ओ सीधा पानी में। ये देखो कितना ज़्यादा नाइस है। वाह गाइस, ये देखो रेड कलर और साथ ही ब्लू कलर। वाह गाइस, ये देखो। ओह बस करो स्पाइडरमैन। अभी और सारे भी बहुत सारे टॉयज हैं। स्पाइडरमैन बस करो स्पाइडरमैन। चलो वाह, ये देखो कितना ज़्यादा क्यूट लग रहा है। चलो इसको अब यहाँ पे इधर रख देते हैं इसको। वाह गाइस, ये देखो यहाँ पे इसको ठहरा देते हैं। आराम से ठहर जाओ यहाँ पे, शाबाश। चलो अब चलते हैं दूसरे टॉयज की तरफ। ओ वाह, ओ ये क्या है? अरे ये क्या, काऊ यहाँ पे क्या कर रही है? ओह नो नो, ये देखो इसका क्या हाल बन गया है। चलो इसकी जल्दी से हेल्प करते हैं गाइस। वाह गाइस, ओह नो, जल्दी से इसको क्लीन करते हैं गाइस। वाह, अरे वाह, ये देखो वाइट और ये कौन सा, वाइट और ब्लैक कलर, दो कलर कितने प्यारे लग रहे हैं गाइस। वाह, ये काऊ बहुत ही नाइस लग रही है। चलो यहाँ पे एलिफेंट के साथ बिल्कुल इसको यहाँ पे ठहरा देते हैं और गाइस देखते हैं अभी और कितने सारे टॉयज बाकी हैं यहाँ पर मिट्टी में। ओह वाह, ये देखो ये क्या है, रेड कलर में। ये बहुत ही प्यारी सी गाड़ी है कोई। चलो इसको भी धोकर देखते हैं, जल्दी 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 चलो। ओह वाह, ये देखो पानी के पास पहुँच गया और अभी हम इसको क्लीन करेंगे यहाँ पर। वाह गाइस, ये देखो, हो वाह, अरे ये कितनी प्यारी लग रही है गाइस। ये देखो वाह, रेड कलर में। ये देखो गाड़ी कौन सी है, मुझे कमेंट में बताओ इस गाड़ी का नाम प्लीज़। वाह गाइस, ओहो,
ओ गाइस, आई थिंक ये कौन सी कार है, मुझे इसका बिल्कुल भी आइडिया नहीं। चलो इसको यहाँ पे रख देते हैं और देखते हैं और कितने सारे इस तरह के टॉयज़ हैं वहाँ पर मट्टी में। वाह गाइस, मेरे पास देखो मट्टी में से कितने सारे टॉयज़ निकाल लिए। ओ ये देखो, वाह जेसीबी, वाह ये देखो कितना कितना ज़्यादा गंदा हो गया है। चलो इसकी जल्दी से हेल्प कर देते हैं जेसीबी की। चलो जेसीबी जल्दी से पानी में चलो, जल्दी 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 जल्दी। ओ ये पहुंच गया। नो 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 नो। ओ ये पानी में चला गया। चलो जल्दी से अब इसको क्लीन करते हैं, देखते हैं जेसीबी कितना ज़्यादा प्यारा लगेगा धोने के बाद। ओ वाह, ये देखो जेसीबी का कलर देखो, वाह येलो कलर में, ये कितना ज़्यादा क्यूट है जेसीबी। ओ वाह गाइस, जल्दी से अब जेसीबी को यहाँ पे पार्क कर देते हैं गाइस। चलो जेसीबी, वाह ये हमने यहाँ पे रख दिया बिल्कुल इस साइड पे। अब देखते हैं, मुझे लग रहा है यहाँ पर कुछ और भी हो सकता है गाइस। अरे अरे ये कुछ नज़र आ रहा है। ओह नो, ये हेलीकॉप्टर यहाँ पे क्या कर रहा है। ओ ये बहुत ज़्यादा गंदा हो गया गाइस। चलो जल्दी से इसको क्लीन करते हैं, जल्दी से इसको जो है तो पानी में लेके चलते हैं और देखते हैं ये किस कलर का जो है तो है। वाह ओ गाइस, ये देखो, ओ वाह ये देखो पुलिस का हेलीकॉप्टर यहाँ पे क्या कर रहा है। चलो जल्दी से इसको भी यहाँ पे साइड पे पार्क करते हैं। मुझे लग रहा है मट्टी में और बहुत सारे टॉयज़ हैं, यहाँ पे इसको पार्क करते हैं। ए संभल के यहाँ पर। अब देखते हैं मट्टी में और क्या है। मुझे लग रहा है कि यहाँ पर कुछ है, यहाँ पर मुझे लग रहा है कोई टॉय है। अरे वाह, ओ वाह गाइस, ये देखो मुझे एक और कार मिल गई है यहाँ से। चलो जल्दी से इसको क्लीन करके देखते हैं। और ये तो बहुत ज़्यादा गंदी हो गई है, जल्दी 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 चलो। अरे पानी में पहुँच गई। अब इसको देखो हम क्लीन करेंगे यहाँ से। ओह वाह गाइस, ये देखो स्पोर्ट कार। अरे वाह गाइस, ओह इसका कलर देखो, वाह वाह गाइस, ग्रीन कलर में ये देखो स्पोर्ट कार कितनी ज़्यादा प्यारी लग रही है। अरे वाह गाइस, ओहो जल्दी से इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो गाइस प्लीज़। चलो जल्दी से इसको यहाँ पे पार्क कर देते हैं गाइस, यहाँ पर। ओह वाह गाइस, ये देखो कितनी ज़्यादा क्यूट है। और गाइस ये देखो कितने सारे टायर्स मेरे पास आ चुके हैं। ये देखो डंप ट्रक, वाह उसके साथ देखो रेड वाली कार कितनी ज़्यादा क्यूट है। वाह गाइस ये देखो आगे स्पोर्ट कार, और वाह ऑरेंज कलर में कितनी ज़्यादा क्यूट लग रही है। और इससे आगे देखो वाह एलिफेंट, ओह वाह, और उसके पीछे बराबर में देखो जेसीबी क्रेन। और इससे आगे ये क्या हो गया है, ये तो काऊ है, लेकिन उसके पीछे ये क्या है। ओह नो गाइस, चलो जल्दी से इसकी हेल्प कर देते हैं। लगता है कि एलिफेंट ने इसको गिरा दिया। जल्दी से इसको सीधा करते हैं गाइस, यहाँ पे ऐसे करके रखते हैं। वाह गाइस, उससे आगे देखो स्पाइडरमैन, वाह, और उससे आगे देखो पुलिस कार। वाह गाइस, ये कितने ज़्यादा क्यूट लग रहे हैं सारे के सारे। पुलिस मोटरसाइकिल को देखो, और इसके बराबर में ओह वाह दूसरी साइड पे डंप ट्रक भी आ गया है। और पीछे देखो मिनी क्रेन। वाह गाइस, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब भी करो, शेयर और लाइक लाजमी करना, और कमेंट करके बताओ कि तुमको सबसे ज़्यादा कौन सा टॉय जो है तो पसंद आया। वाह, इसके पीछे बराबर में ये देखो गाइस कितना प्यारा हेलीकॉप्टर है। और ये गाइस देखो मॉडल कार कितनी ज़्यादा क्यूट है गाइस। जल्दी से मुझे बताओ कि आपको कौन सा टॉय सबसे ज़्यादा पसंद है, और इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करो। ये देखो स्पाइडरमैन भी कह रहा है कि सब्सक्राइब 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 टू याहू टॉयज, प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर।